हर महान यात्रा एक प्रार्थना से शुरू होती है और यहाँ बोधगया की इस पावन भूमि पर प्रार्थना सिर्फ शांति की नहीं बल्कि शिक्षा की है। 22 मई 1976 को बुद्धा वेलफेयर फाउंडेशन का जन्म हुआ, जिसे एमिनेंट मॉन्क्स ने अपने आशीर्वाद से स्थापित किया। बर्मा, श्रीलंका, थाईलैंड, जापान, तिब्बत, भूटान, बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, पूरे एशिया से आए भिक्षुओं ने इस नींव को मजबूत किया। 2011 में रखा गया स्लीपिंग बुद्धा टेम्पल का पहला पत्थर। इस संगठन के प्रेरणा स्रोत और संस्थापक आर्यपाला पांते भिक्खु, उनका नाम धार्मिक इतिहास में गूंजता है, जिन्होंने बुद्धा वेलफेयर फाउंडेशन की नींव रखी और स्लीपिंग बुद्धा टेम्पल जैसे पवित्र संस्थाओं को मार्गदर्शन किया। वो सिर्फ संस्थापक नहीं हैं, बल्कि शिक्षा और करुणा के सलीकेदार हैं। पढ़ने लिखने वाले भक्त और सीकर सभी उनकी बातें सुनकर प्रेरित होते हैं। उनका जीवन एक लिविंग सूत्र है, जहाँ शब्दों की तुलना में कर्म की शक्ति कहीं अधिक गहरी है। आज वो पेरिस में है, लेकिन उनका विजन बोधगया की हर सांस में जीवित है। उनका सपना है शांति और शिक्षा साथ चले, हर बच्चे तक पहुँचे। यही सपना आज साकार हुआ। स्लीपिंग बुद्धा सिर्फ मंदिर नहीं, ये पूरी दुनिया का संगम है। वियतनाम से आया जुआ बा वांग ग्रुप 115 डिवोटीज थामा टॉक्स में डूबे। हर दिन दुनिया के कोने कोने से टूरिस्ट और सीकर्स यहाँ पहुँचते हैं। Now we are very happy and very congratulations to our most respected Venerable ये सिर्फ पूजा का स्थल नहीं, ये सीखने का स्थल है। यहाँ की 100 फीट लंबी शाया मुद्रा में विराजमान बुद्धा प्रतिमा महापरिनिर्वाण का प्रतीक है, जहाँ शांति, करुणा और त्याग एक साथ जीवित है। स्टैचू का हर हिस्सा, मूर्ति की हर रेखा, कला और अध्यात्म का अद्भुत संगम है। कोलकाता के 22 शिल्पकारों ने इसे गढ़ा। फाइबर और स्टील से बने इस चमत्कार ने बोधगया को एक और आध्यात्मिक मुकुट दे दिया। महाबोधि मंदिर से कुछ ही दूर स्थित ये प्रतिमा हर दिन हजारों श्रद्धालुओं को खींच लाती है। कोई पर्यटक हो यहाँ दर्शन करने आता है तो कोई ध्यान लगाने। यहाँ खामोशी भी बोलती है और हवा में भी करुणा का गीत बहता है। कितना फीट लंबा और कितना फीट 100 फीट लंबा है और 30 फीट ऊंचा है। वो बताया जा रहा है कि ये देश का सबसे इंडिया का सबसे बड़ा बुद्ध स्टेशन, ऐसा वाला इंडिया का सबसे बड़ा बुद्ध स्टेशन कहा भी नहीं है। कितनी राशि और कितना समय लगा? ये प्राय 50 लाख का ऊपर खर्चा हो गया, 2 साल का समय लगा। कहाँ से आए थे? ये बनाना वाला हमारा कलकत्ता का कारीगर मिंटू पाल। कितने कारीगर शामिल थे? तो 22 कारीगर शामिल थे। किस चीज से बना हुआ है? 1000+।
बदलेगा, इतिहास बदलेगा। और इस विजन का हिस्सा बनने का सौभाग्य मिला गेमर्स वर्कशॉप को। एक अनोनिमस पर्सन पन्य सेवा संस्था यूएसए के माध्यम से हम तक पहुंचे। उनका मिशन था बोधगया के मॉन्क चिल्ड्रन और स्टूडेंट्स को फ्री एजुकेशन देना, और इसके लिए उन्होंने हम पर भरोसा किया 15 कस्टम पीसी बिल्ड्स तैयार करने का। पीसी बिल्ड करना सिर्फ असेंबली नहीं, ये क्रिएटिविटी और परफेक्शन की कला है। कंसिस्टेंट H110 मदरबोर्ड, हर सिस्टम को बिल्ड करने में सिर्फ पार्ट्स नहीं, हमारा दिल और डेडिकेशन भी लगा। सबसे पहले खोला गया OEM प्रोसेसर बॉक्स, इंटेल कोर i5 7500 केयरफुली निकाला। फिर सॉकेट लीवर अनलॉक किया, प्रोसेसर को अलाइन करके सॉफ्टली स्लॉट में बैठाया गया। इसके बाद स्लॉट में लगी RX DDR4 8GB रैम। हर पुश के साथ एक साउंड आया जिसने बताया कनेक्शन सिक्योर है। फिर हाथों में आया PowerX 256GB NVMe SSD, स्लिम, फास्ट एंड फ्यूचर रेडी। इसे M.2 स्लॉट में माउंट किया गया, स्क्रू लॉक हुआ और एक नया हार्ट बीट तैयार हो गया। फिर इंस्टॉल हुआ इंटेल स्टॉक कूलर और सिस्टम ने सांस ली। Zebronics टैपर कैबिनेट, सिंपल, क्लीन और ड्यूरेबल। पावर सप्लाई कनेक्ट, SATA एंड फ्रंट पैनल वायरिंग नीटली मैनेज्ड, और कैबिनेट में माउंट किया गया मदरबोर्ड। केबल्स कनेक्ट हुए, एक एक करके सारे सिस्टम्स रेडी हुए। हर बिल्ड के साथ कॉन्फिडेंस और बढ़ता गया। जब सारे 15 पीसीज एक साथ रो में रखे गए, पैकिंग शुरू हुई। बबल रैप्स, टेप्स, सील्स और हर कैबिनेट केयरफुली बंद किया गया, जैसे कोई सपनों के डिब्बे में बंद कर रहा हो। ऑटो पहुंचा, सिस्टम्स एक एक करके लोड हुए। हर बॉक्स भारी था, लेकिन उसके अंदर था भविष्य का हल्का उजाला। और फिर ऑटो चल पड़ा। ऑटो के पीछे पीछे निकली उम्मीद की एक परछाई, बोधगया की गलियों से गुजरते हुए। कंस्ट्रक्शन अभी जारी था, लेकिन उसी कमरे में भविष्य का लैब बनने वाला था। पावर वायरिंग की गई, लैन केबल्स दीवारों पर फिक्स हुई। ये सिर्फ इंस्टॉलेशन नहीं था, ये एक सपना था जो दीवारों के बीच तारों और स्क्रीन के चमक के साथ धीरे धीरे सच हो रहा था। मॉनिटर्स अलाइन हुए, कैबिनेट जगह पर रखे गए। और फिर सेट हुआ एक खास एडमिन पीसी,
डोनेशन फ्रॉम गेमर्स वर्कशॉप। यही हार्ट बनने वाला था पूरे लैब का, जिससे टीचर पूरे सिस्टम्स को एक साथ कंट्रोल कर सके। बच्चों ने पहली बार कीबोर्ड और माउस को छुआ, क्लिक किया, टाइप किया और उनकी आंखों में जादू भर गया। हमने उनके साथ थोड़ी गेमिंग भी की, चेस, सिंपल रेसिंग गेम्स और इंटरैक्टिव लर्निंग गेम्स। उनकी हंसी, एक्साइटमेंट और क्यूरियोसिटी ने पूरे लैब में एनर्जी भर दी। वही हमें मिले सुमित, सिर्फ 10 साल का, मॉन्क बनने की प्रैक्टिस कर रहा है। 3 साल तक घर नहीं जा सकता, लेकिन उसकी मुस्कान लैब की सबसे बड़ी रोशनी थी। इस मिशन के पीछे खड़े थे फाउंडर एरीज और को फाउंडर रचित। मशीन्स बनाना आसान है, लेकिन सपनों को असेंबल करना वही असली कला। एरीज का विजन क्लियर है, एजुकेशन और टेक्नोलॉजी से दुनिया को एम्पावर करना। रचित इसे ग्राउंड पर लाने वाले मास्टर आर्किटेक्ट। टुगेदर दे डोंट जस्ट बिल्ड पीसीज, वो क्रिएट करते हैं एक नया टुमारो। Gamers Workshop, Tech for a Cause with Service with Dedication by founder Aries and Rachit.